ये अस्सलाम वालेकुम। ये वेयरपूल का तलाजा था, चौक हो गया था, कूलिंग नहीं कर रहा था बिल्कुल भी। और कूलिंग इस बस इस साइड पे आ रही थी थोड़ी थोड़ी, इनके ये चौक हो गया था, बिल्कुल ब्लॉक हो गया था। अभी अगला काम करते हैं इंशाल्लाह। का तलाजा है, ये चौक हो गया है, इसकी सफाई कर रहा हूँ। ये देखें इसके अंदर से कितना गंद निकल रहा है। कैपरिल बिल्कुल ब्लॉक हो गई है इसकी। इसकी सफाई कर रहा हूँ। सफाई करने के बाद तो फिर फ़िल्टर चेंज करके फिर उसके अंदर गैस भरेंगे इंशाल्लाह। बाद इसका फ़िल्टर और फ़ैन मोटर लगा दिया है, क्योंकि कंप्रेसर हीट हो रहा था। तो यहाँ पे इसको हवा भी कम मिलती है, दीवार के साथ लगा होता है, बिल्कुल जगह कम है, तो ये भी लगा दिया है। अब वैक्यूम करने, वैक्यूम के बाद फिर गैस करेंगे इंशाल्लाह। जी इसके 0.7 एम्पेयर इंशाल्लाह इसके भी रेडी हो गया। अभी गैस इसकी ज़ीरो से थोड़ी सी कम है, थोड़ा गेज में मसला है, तो इसलिए ये ज़ीरो से ऊपर दिखा रहा है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो, चल रहा है अभी। माशाल्लाह अभी कूलिंग का पैर सामान पड़ा था, निकाला नहीं अभी। इंशाल्लाह यहाँ तक बर्फ़ आ रही है, अभी इसकी ठंडा कर रहा है, कूलिंग हो रही है बेहतरीन माशाल्लाह।